गाइस हम 56 पे आ चुके हैं। आप यहाँ पे बहुत नाम सुना है मैंने। यहाँ पे 56 तरह के दुकान होंगे और उसमें बहुत सारे ऑसम टाइम के कुजीन हो सकते हैं, बहुत सारे खाने की चीज़ें हो सकती हैं। हम तो सबसे पहले कचौरी ट्राई करने वाले हैं भाई। कचौरी खाने का तो बात ही भाई, वेराइटीज़। सो देखो हम आ चुके हैं 56, आपको दिखाता हूँ। सो 56, यहाँ लिखा भी है 56 क्लीन स्ट्रीट फूड हब। तो देख सकते हैं आप। तो जस्ट